एक टेलीविजन पर एक प्रोग्राम हाल ही में आया। उसका नाम रखा था नियर डेथ डेथ जी हाँ और उसने, उन्होंने उन लोगों उन्हों को सामने लाए उन्होंने कहा कि हम मसला ऑपरेशन थिएटर में थे और हमने महसूस किया कि हम एक ऊपर चले गए हैं और अपने सारा मंजर जो है देखा किस तरह ऑपरेशन हुआ और फिर वापस आ गए और जब उन लोगों को डॉक्टरों को बताया तो बड़े हैरान हुए कि ये तुमने कैंची उठाई थी तुमने ये किया था और बाज़ ने कहा कि हमने देखा कि टनल में से गुजर के हम अपने पुराने अपने वाले देन से भी दूर से मिले और फिर हम अपने में वापस आए इस प्रोग्राम वाले ने इसका नाम ये रखा था कि ये रूह डिटैच हो जाती है और फिर रूह वापस आ जाती है इस सिलसिले में इसके मतलब लिटरेचर है एक लम्बे अरसे मेरी उस पर नज़र है मैं एक से ज़ायद किताबें मुख्तलिफ मौजूद पहलुओं से लिखी हुई मुआफ़ मुखारिफ पढ़ चुका हूँ और इसका सब का तजिया करने के बाद मेरा ये कथित तौर पर नतीजा है कि इसका मौत के बाद की ज़िंदगी के हालात से कोई दूर का भी ताल्लुक़ नहीं ये ज़िंदगी के अंदर जो रूह को खुदा तला ने जो मख्तलि सलाहियतें बरती हैं उनके किसी मौके पर चमक उठने से ऐसी चीज़ें पैदा हो जाती हैं जिसका सिर्फ मौत से ताल्लुक़ नहीं चुनाचे ये जितने जो आजकल एडवांस रिसर्च ग्रुप्स हैं उनमें से एक नॉर्थ कैरोलिना में काम कर रहा है इस वक्त और बाकायदा यूनिवर्सिटी का हिस्सा है इसमें पैरासाइकोलॉजी पर रिसर्च हो रही है उन्होंने मुख्तलफ साइंसी जराए इस्तेमाल करके फिज़िक्स केमिस्ट्री और चोटी के यहाँ तक के नोबेल लॉरिएट्स को भी साथ शामिल किया है और ये नतीजा निकाला है कि जो इंसानी ज़िंदगी का शूर है जिसे मज़बी लोग रूह कहते हैं उस श में ये सलाहियत मौजूद है कि अपने जिसम से बाहर की चीज़ों को महसूस कर ले और नक्शा देख ले के बाहर क्या है बाद लोगों में ये सलाहियत है वो चमक उठती है बादजों में नहीं इसलिए ये जो लोग हैं ये यकीनी तौर पर खुदा तला की तरफ से जो सलाहियतें वजियत हैं उन्हीं को इस्तेमाल करते हैं कोई जायद चीज़ नहीं है ये एक हतमी फ़ैसला है अगर मरने के बाद जी उठने पर दोबारा जी उठने वाला मामला है जिसको ये एहतियातन नियर डेथ कहते हैं अगर हम ये यकीन करें कि वाक़ता इनकी रूहें जिसम से अलग हुई थी और वापस आई हैं तो जो एक्सपीरियंस उन्होंने यहाँ का बताया वो तो सच्चा निकल रहा है जो वहाँ का बताया वो झूठा निकल रहा है कथी तौर पर साबित है कुरान से और मज़ाहब की तारीख से कि लाज़मन झूठा है क्योंकि इन सब लोगों में हर किस्म के बदकार भी हैं बद्यान खबीश लोग जहरीय भी शामिल हैं तो क्या आप ये यकीन करेंगे कि तमाम लोगों से खुदा का बिल्कुल एक ही जैसा सलूक हो रहा है टनल में से गुजर के आगे रोशनी नजर आ जाती है और आगे रिश्तेदार खड़े हैं ये महज कहानी है हम सिर्फ उस हिस्से की गवाही दे सकते हैं जो इस दुनिया से ताल्लुक रखता है उसकी तशीर पैरासाइकोलॉजी में मौजूद है और नियर डेथ के वक्त चूंकि जिसम से रूह अमलन बिल्कुल किनारा कशी करने पर तैयार बैठी होती है जो पर तोड़े खड़ी है उस वक्त ये एक्सपीरियंस ज़्यादा वाज़े हो जाता है इतना हिस्सा तो माना बाकी इनके वह तोहमात जिनके साथ वो जिंदा थे वो उम्मीदें जो समझते हैं कि शायद अगर हम मर जाए तो ये फ़ायदा हो जाए वो आकर बयान किए हैं इन्होंने और चूँकि अब ये शुरू हो गया सिलसिला अब हर एक वही बातें बयान करता है इसलिए हर आदमी का एक ही एक्सपीरियंस होना बाहर बात की जिंदगी के मुतालिक ये कदी तौर पर बताता है कि सब झूठ है क्योंकि बात की जिंदगी है तो खुदा है बग़ैर खुदा के वो बात की जिंदगी को हकीकत नहीं रखती और खुदा है तो वो झूठे और सच्चे में फ़र्क करेगा ये कैसे हो सकता है कि सारी उम्र तुम लोग गंद गंदियों गंद गंद तरारो इनकार भी करते रहो और उसी तरह प्यार से टनल में से गुजारे और आगे रोशनी रोशनी हो और टनल के पली तरफ जो रोशनी के तस्वर है इनका मुहावरा है यहाँ का वही दिमाग पर असर कर रहा है बस उन के जो जायज़ा लिया है मैंने उनमें और भी बहुत से कि सिर्फ ये नहीं है में से गुजरना और भी बहुत से केसेस थे जिनसे जिनका जायजा लेने के बाद मैं समझता हूँ कि ये एक पहलू नफसियाती हैं दोनों ही एक ऐसा पहलू है जो इस दुनिया से ताल्लुक रखता है वो नफसयाती तौर पर सच्चा साबित हो सकता है अगर ये तो दावा भी एग्जेजरेटेड है कि हर बात बयानी उसी तरह देखी जो विश्वल तहकीक करने वाले हैं उन्होंने ना उनके पूरे इम्तहान लिए ना पूरी तरह उस बयान का जायज़ा लिया और ये देखा कि बैन ही उस वक्त क्या हो रहा था जो ऐसा नस्बता दुरुस्त नज़र आया उसको कबूल कर लिया और ये आम रिवाज है इसलिए ये तहक़ीक करने वाले भी एक मन मकसद ले कर तहक़ीक कर रहे हैं और इन तहकीक करने वालों के अलावा आम दुनिया में जो हमारा एक्सपीरियंस है उसमें ही क्यों दिखाई नहीं देता अब ये बताएं पाकिस्तान हिंदुस्तान में लोग नहीं मरते अफ्रीका में नहीं मरते वहां मरने के बाद कोई वापस नहीं आता इस तरह नियर डेथ से वो ये एक्सपीरियंस को नहीं बयान करता अजीब बात है कि सिर्फ अमरीकन ही तहकीक करेंगे तो ये एक्सपीरियंस सामने आएगा और आम दुनिया उस तहकीक से ना चीन में कभी ये वाक्य गुजरे ना जापान में गुजरे ना हिंदुस्तान न पाकिस्तान न बांग्लादेश वहाँ के तजर्बे अलग अलग हों साज़दा मरहुमा का जो तजर्बा था वो कितना वाज शफाफ़ बिल्कुल अलग तजर्बा था और वो एन मजहबी अकदार की तइद का था और इसलिए ये जो तहकी है ये भी तो सोचें कि आलमगीर क्यों नहीं है ये आलमगीर बनाते हैं कि जी हमने आस्ट्रेलिया में भी देखा था फलां जगह भी रिपोर्टेड केसेस इकट्ठे किए हैं मगर बाकी गरीब दुनिया उसी तरह पड़ी हुई है वहां हमारे मा, मालूम मालूम तजुर्बे में एक दफा भी ऐसा वाकया नहीं हुआ कि लोग जाके टनल में चले गए हों फिर वापस आ गए हों ठीक है